हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है नासर। आप देख रहे हो हमारे यूट्यूब चैनल क्रिएटिव फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, क्या आपका भी मोबाइल का स्पीकर में जो है पानी या फिर कचरा चला गया है, जिसके कारण आपका जो है साउंड जो है बहुत ही कम आता है, वॉल्यूम जो है बहुत ही कम सुनाई देता है। आपका फ़ोन करते हैं तो आपका कुछ भी सुनाई नहीं देता है साफ साफ। अगर आप फ़ोन करते हो तो आपको लाउड स्पीकर में बात करना पड़ता है, या फिर अगर आप म्यूज़िक वगैरह सुनते हो या फिर वीडियोज़ वगैरह देखते हो तो आपका जो है क्लियरली साउंड नहीं आता है। तो आप किस तरीके से आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्पीकर को क्लियर कर सकते हो। अगर कचरा वगैरह चला गया है, पानी वगैरह चला गया जिसके कारण अगर कुछ खराबी आ चुका है तो आप उसको ठीक कैसे कर सकते हो, सारे के सारे जानकारी मैं इस वीडियो में आपको दे दूंगा। बस वीडियो को पूरा देखना, एक सेकंड का भी स्किप नहीं करना। अगर आप एक सेकंड का भी स्किप कर देते हो तो आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्पीकर को क्लियर नहीं कर सकते हो और आप अपने मोबाइल फ़ोन की वॉल्यूम को जो है इंक्रीज नहीं कर सकते हो। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू कर देते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब भी कर देना और हाँ, बेल आइकन ऑल पर क्लिक जरूर कर देना। सबसे पहले आपको यहाँ पर आपको अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग्स पर आपको चले जाना होगा। जैसे आप अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग्स पर चले जाते हो उसको आपको यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करते हो नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा एडिशनल सेटिंग, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना होगा। यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक कर देते हो उसके बाद आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा क्लियर स्पीकर, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना होगा। यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक कर दोगे उसके बाद आपको यहाँ पर फिर से क्लियर स्पीकर का एक ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक कर दोगे उसके बाद आपके मोबाइल वाइब्रेट होकर एक अजीब सा साउंड सुनाई देगा, जिसके कारण जो आपका मोबाइल फ़ोन की स्पीकर में जो कुछ भी कचरा वगैरह रहेगा, जो कुछ भी गंदगी रहेगा वो आपको साफ़ कर देगा। अगर मैं आपको इस वीडियो में मैं आपको यहाँ पर क्लिक करके आपको मैं सुना दूँ तो मेरे चैनल पर जो है कॉपीराइट इशू पड़ सकता है, जिसके कारण मैं आपको नहीं सुना सकता हूँ। तो आप कुछ इसी तरीके से आप अपने मोबाइल फ़ोन पर ट्राई करना, आपका जो है स्पीकर काफ़ी ज़्यादा जो है क्लियर हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर बैक कर लेना होगा। यहाँ पर आप जैसे बैक कर लोगे उसके बाद आपको यहाँ पर फिर से आपको अपने मोबाइल फ़ोन की गूगल पर आपको चले जाना होगा। गूगल पर चले जाने के बाद आप सर्च बॉक्स में आपको सर्च करना होगा फिक्स माई स्पीकर। जैसे आप यहाँ पर सर्च बॉक्स में फिक्स माई स्पीकर सर्च कर ले तो उसके बाद आपको यहाँ पर फिर से देखने के लिए मिल जाएगा एक वेबसाइट, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना होगा। इस वेबसाइट पर आप जैसे ही क्लिक कर देते हो उसके बाद आपको यहाँ पर फिर से देखने के लिए मिल जाएगा कुछ इस तरीके का एक ऑप्शन आपके मोबाइल पर देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पर भी आप जैसे क्लिक करोगे उसके बाद आपको यहाँ पर कुछ भी पहले आपको जिस टाइप का साउंड सुनाई देगा उससे भी खतरनाक वाइब्रेट करके एक अजीब सा साउंड आपको इसमें भी सुनाई देगा, जिसके कारण आपका मोबाइल फ़ोन में जो है जो कुछ भी आपका स्पीकर पर कचरा वगैरह रहेगा तो सारे के सारे कचरा वगैरह को साफ़ कर देगा और आपका मोबाइल फ़ोन की जो है स्पीकर को जो है काफ़ी ज़्यादा क्लियर कर देगा। अगर इसके बाद भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन पर साउंड वगैरह अगर इंक्रीज़ नहीं होता है, वॉल्यूम का जो है साउंड आपका इंक्रीज़ नहीं होगा तो उसके बाद आपको यहाँ पर एक चीज़ करना होगा। आपको अपने मोबाइल फ़ोन की गूगल प्ले स्टोर पर आपको चले जाना होगा। जैसे आप अपने मोबाइल फ़ोन के गूगल प्ले स्टोर पर चले जाते हो उसके बाद आपको यहाँ पर सर्च बॉक्स में जाकर सर्च करना होगा वॉल्यूम बूस्टर। ये वाले एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड कर लेना है। इसको आप जैसे डाउनलोड कर लोगे उसके बाद आपके मोबाइल फ़ोन पर साउंड को जो आप कस्टमाइज़ कर सकते हो, साउंड को कम ज़्यादा कर सकते हो। अगर आपके मोबाइल फ़ोन पर कम साउंड आपको सुनाई देता है तो एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन पर अप्लाई करोगे तो म्यूज़िक वगैरह जो है आप ज़्यादा वॉल्यूम में ज़्यादा साउंड में आप सुन सकते हो, वीडियो भी आप ज़्यादा वॉल्यूम में आप देख सकते हो। तो कुछ इसी तरीके से आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्पीकर को जो है क्लियर कर सकते हो। अगर मोबाइल फ़ोन की स्पीकर में अगर कोई गंदगी चला गया है तो, और आप अपने मोबाइल फ़ोन की साउंड को जो इस तरीके से आप अपने इंक्रीज कर सकते हो। सो आई होप कि मेरा वीडियो आपको पसंद है। अगर पसंद है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना और हाँ, इस वीडियो में आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना और हाँ, बेल आइकन ऑल पर क्लिक जरूर कर देना।